हाँ जी परसों भी पैंचर आया था बाद फिर पैंचर हो गई नहीं वो टोक सा अंदर मुझे पैंचर तो नहीं कभी टोक सा क्यों भी रखी थी तो फिर भी नहीं होते था ओ मैं फिर उसे बता के मैं हुआ तो मैं गया कॉल किया करवाता वो क्या तुम्हें छुट्टी नहीं पड़ता मैं ये जगह पर जाते मेरे को नाली डरा चलने वाले उन्होंने बताया डरा है क्या पता कॉल क्यों है अच्छा जी डरा चलेगा रोड से साथ में कोई सवाल नहीं तो मेरी पूरी मैं मेरे को पैंचर वाला मैं जुमा दिया भाई 2 दिन पहले ये शापा बने मैं पा दे दिया और पा दिया और आगे मैं पूरी अपनी यार तो कहां मेरे पता चला तो कहां जाता हां ya itu dia na mana tayo कोई कटा कोई फॉर्म वाला ऐसी गाड़ी देना है कि फॉर्म थले थलुए ता जे तो वापस ले लेना सारी है बाबू ले आ जा ऐ सवाल ये पता नहीं का ये नहीं हां बैग पता है पानी सीधे वो भी डोरी पाई दो दो ये थोड़ी पाई उनका हार्ड बड़ी कौन सा जाती अब फोन का बैठ जाता उन्होंने मेरा काम ये कितने मर्जी पाई मैं मान ली ये दसो ना की फोन आ गया मसला की नहीं पाई कोई ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਭਾਗਾ ਇਹ ਜਾਉਂ ਨਾਲੇ ਦੱਸੋ ਭਾਜੀ ਸੀਟ ਘਟੀ ਪਾਣੀ ਮੈਂ ਸਾਰੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲੇ ਤੇ ਆਂਦੀ ਨਹੀਂ ਲਾਓ ਕਾਲੇ ਨਾਲ ਬੁਲਾਓ ਤੁਸੀਂ ਜਾਂਦੀ वो कहता है सीधा कोई जाओ का मेरे सामने मैं देखो वही है सामने तू क्या कहना है कि बोले जाना मेरी कोठा जानी है 2 लड़की पाल ना ना मैं पीछे पैदा की दी हैं अड़ी और की है हां ये बोली बुला हां जी तू क्या कहना है बैठी सी छो किस तरह बैठी है कि बंदे को लाग कुछ ना अपनी ना लाई जाओ साडे अपने जाने ये कहना हां ये कहना मेरी तू पीछे पता ना सीट देख जाती है तू क्या करके आ जे तो ना सीट दी है तेरे शाम भी ना दे तेरी सीट तू पे भी करना सकता है सीट तू बंदा की मत तू ना में फोन पड़ा जा मैं के ना यार स्टैंड स्टैंड चलो एक लगा ले हार्ड करने पहले जवाब दो उन्होंने क्या नरसी पाल ये पाकिस्तानी कौम की जहाज मुझे हार्ड पाल हार्ड है जरा पाल सीट कोई सीट चाहिए अरे बैठ कर ये उठे निकाल के के बाद बेइज्जती नहीं होगी देखो कैसे कर रही है वो चुप रहा जा के लगा दे ये बुला रहा है अरे शौक की बात यार वो भी भाई वो तैयार नहीं खबर निजाम की तरह बजेगी निकाल मैं और यार दो भाई कुछ नहीं यार मैंने को कहना शाह मैं कहना था मैं शाह बदल देने मुझे फिर पैंचर फिर गुलाम देना मेरी पैंचर तो क्या मसला है आपकी कॉलेज में समझाया तो क्या मतलब है मैं शाह बदल देना शाह तो डॉक्टर को यहाँ पैंचर और जो भी समझ लेना इधर से जो यार ठीक है हां वो 10 में करवाने वाली काम नहीं है भाई मुझे बता देना मैं वाली करवानी है भाई मेरी क्लास पास में वहां पे सामने समझ के बात करवानी है वो आगे का हेलो भाई क्या बात कर रहे हैं